नहीं। डॉक्टर मैडम, डॉक्टर मैडम। हाँ बताइए, बैठिए। क्या प्रॉब्लम है आपको? डॉक्टर मैडम, 3 दिन से खांसी रुक ही नहीं रही है। बताइए, दिन में कितनी बार खांसी आती है आपको? मैडम गिना नहीं हूँ, पर जैसे बीवी बोलती है कि कूड़ा फेंक दो, वैसे खांसी बढ़ जाती है। ओह, तो आपको भी खांसी सिंड्रोम है। बीवी खांसी सिंड्रोम है? हाँ। इसका इलाज बताइए मैडम, बहुत परेशान हूँ। इसका इलाज बिल्कुल आसान है। जब बीवी बोले खांसी का बहाना बना लो, और जब बीवी चुप रहे तब खांसी बंद करके कर दो। मतलब दवा की ज़रूरत नहीं है? नहीं, सिर्फ थोड़ा एक्टिंग का कोर्स कर लो। एक्टिंग का कोर्स कर लूँ? हाँ, एक्टिंग का कोर्स कर लो, बिल्कुल खांसी आराम हो जाएगा। तो इससे ठीक हो जाऊँगा? ठीक तो हो जाएंगे, और उसके साथ साथ आपको इलाज भी करना पड़ेगा, दवा भी देना पड़ेगा। अच्छा, इलाज भी करना पड़ेगा, दवा भी देना पड़ेगा? हाँ। ठीक है मैडम, जल्दी इलाज करिए, क्योंकि मेरा खांसी बढ़ती जा रही है। हाँ हाँ, पहले आपका चेक करना पड़ेगा। और अंदर तकलीफ तो नहीं है फेफड़े में? फेफड़े में तकलीफ? फेफड़े में तकलीफ होगा। अरे मैडम, जब बीवी बोलती है कूड़ा फेंकने के लिए, घर के काम करने के लिए, तभी खांसी आती है मुझे। हाँ, तो चेक कर लेते हैं। और आपको सिंड्रोम हो गया है ना, उसी हिसाब से दवाई देंगे। सिंड्रोम हो गया है? हम्म। बीवी सिंड्रोम? हाँ। चलिए, अभी तो फिलहाल कुछ लग नहीं रहा है, लेकिन खांसी से आपका ज़्यादा खांसी आ रही है लगता है। हाँ, खांसी तो ज़्यादा आ रही है। अभी भी खांसी आ रही है। चलिए ठीक है, आपको खांसी का एंटीबायोटिक का इंजेक्शन लेना पड़ेगा, और दवाइयाँ भी लेनी पड़ेगी कुछ। अच्छा अच्छा, चलिए ठीक है, आप इलाज करके मुझे जल्दी आराम कर दीजिए। हाँ हाँ बिल्कुल। इंजेक्शन इतना पुराना हो गया, साला इधर उधर होता भी नहीं पुराना है। इंजेक्शन लगाएंगे? अरे पुराना नहीं है, नया है, लेकिन ज़्यादा दिन के रखे रखे थोड़ा घिस जाता है ना। अच्छा, घिसा हुआ इंजेक्शन लगाएंगे? घिसा हुआ तो लगता ही है हमारे क्लिनिक में। चलिए, अच्छा, ओटी रूम में चलिए। इसका मतलब मैं गलत क्लिनिक पर आ गया हूँ क्या? नहीं, आप अच्छा क्लिनिक पे आए हैं, चलिए। कहाँ आप चलूँ? जितना दवा नहीं कराए उतना तो पूछताछ ले रहे हैं, इंजेक्शन का चेकिंग कर रहे हैं, लगता है जैसे कोई। कहाँ चलूँ? ओटी रूम में, ओटी रूम में चलिए। कहाँ है होटल रूम? उधर है सामने, ओटी रूम में चलिए पहले। ओटी रूम में जाके तब लेट के इंजेक्शन लगवाना पड़ता है ना, इसीलिए। चलिए लेट लेट जाइए। के इंजेक्शन लगाएंगे? हाँ, इंजेक्शन लेट के लगवाना पड़ेगा। अच्छा, चलिए लेट लेट जाइए। जाऊँ? हाँ। आपके ये भी पाँव सीधा करिए, आपके सीधा करिए पाँव, ऐसे ही आगे ही लगेगा ना इंजेक्शन फेफड़े पर। फेफड़े में इंजेक्शन लगेगा? हाँ, फेफड़े पर इंजेक्शन लगेगा, तभी फेफड़ा में जाएगा तो सूट करेगा। अरे ये मैडम, क्या इंजेक्शन दिख नहीं रहा है? अरे बाप रे, फेफड़े में इंजेक्शन लगा रहे हैं, कितना दर्द कर रहा है। चलिए, अभी आराम हो जाएगा। जम गया है ना खांसी आते आते फेफड़े पर, अच्छा, कफ जम गया है। अरे अब हटो, हो गया। चलिए आ जाइए। कफ जम गया है आपको ज़्यादा, हो जाइए हो जाइए। चलिए, अब दवा ले लीजिए। खांसी अच्छा, आपको दवा भी ज़्यादा लेना दिन से आ पड़ेगा? रहा है, खांसी ज़्यादा दिन से आ रहा है, तभी फेफड़ा पे जम गया है। आपको पहले इलाज आके करवा लेना चाहिए था। अच्छा, ठीक है, गलती हो गया, नहीं तो मैं पहले से आ जाता। और दवा दे ये दीजिए। इंजेक्शन लगा वहाँ फेफड़े पर, तो ये मरहम लगाना पड़ेगा आपको। अच्छा, हाँ, और ये दवा ले लीजिए, दवा खाइएगा, खांसी बिल्कुल आराम हो जाएगा। चलिए ठीक है। हाँ। मैं और जाऊँ अब?
और कोई भी कभी भी दिक्कत हो तो ज़रूर आइएगा। चलिए ठीक है। चलिए। आपने बहुत अच्छा इलाज किया। देखिए मेरा खांसी भी चला गया ऐसे हाँ, तो ऐसे ही चला जाएगा आपका खांसी। एक झटके में। इंजेक्शन जादू वाला इंजेक्शन दिए हैं ना, जादू के जैसा काम करेगा।